जी अस्सलाम वालेकुम। हाय वीवर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बनाएंगे पंजाबी चिकन समोसा। तो चिकन और मटर के साथ हमने पंजाबी समोसे को बनाया है। तो ये बहुत ही यूनिक रेसिपी है, आपने कहीं नहीं देखी होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्रेंड। और फ्रेंड चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, लाइक करना बिल्कुल भी मत भूला करिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 250 ग्राम मैदे में हम टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट ऐड करेंगे और हम आधा कप कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे। और आप घी या बटर भी डाल सकते हो इसमें। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और दोनों हाथों से हमें इसे रफ रफ करना है। जितने ऑयल है हमारे मैदे में अच्छे से मिल जाना चाहिए। बिल्कुल मैदे को हमें भिगा देना है। तो देखिए मैदे जो है बिल्कुल भीग चुके हैं, खस्ता हो चुके हैं। इस तरह से आपके पंजाबी समोसे बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची बनेंगे। इसकी मोइन बनेंगे। देखिए ये बिल्कुल परफेक्ट हो चुके हैं। तो अब हम इसे एक डो के आकार में करेंगे। तो हम बहुत थोड़ा थोड़ा सा पानी डालेंगे, हमें पानी ज़्यादा नहीं डालना है। अगर हम इसे भिगा देंगे मैदे को तो हमारा समोसा अच्छा नहीं बनेगा। तो हमें पानी बिल्कुल ज़रा ज़रा सा डालना है, मैदे को ज़्यादा भिगाना नहीं है। बस इतना ही कि हम एक डो के आकार में से कर ले, इतना ही पानी डालते जाना है हमें थोड़ा थोड़ा। इसी से आपके समोसे में जो क्रंच और क्रिस्पी रहेगा इसी से आएगा। तो ये देखिए हमने इसका डो लगा लिया है। और हमें सानना बिल्कुल नहीं है, जिस तरह से हम मैदा सानते हैं हमें बिल्कुल नहीं सानना है। बस इसे इकट्ठा करके हमें साइड में रख देना है। तो हम इसे ढक के साइड में रख देंगे। अब एक कढ़ाई में कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे, एक प्याज कट करके डालेंगे। प्याज का जितना मॉइस्चर है वो खत्म हो जाए, हमें बस इतना ही इसे मिक्स करना है। अब हम इसमें 250 ग्राम चिकन कीमा डालेंगे। तो चिकन कीमा हमने घर पे ही बनाया है। टेस्ट के हिसाब से सॉल्ट ऐड करेंगे। 1 टेबलस्पून गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे, 1 टेबलस्पून जिंजर, 1/2 टेबलस्पून ग्रीन चिली पेस्ट ऐड करेंगे। अच्छे से इसकी मिक्सिंग करेंगे। हमें बहुत अच्छे से मिक्स करना है, हमें चटनी के साथ कीमे को पका लेना है अच्छे से। तो अब हम इसमें मटर डाल देंगे। तो पंजाबी समोसे में मटर बहुत अच्छी लगती है फ्रेंड। तो आप आलू के भी जब बनाए तो उसमें मटर डाल दें। अब इसे ढक के रख देंगे पकने के लिए, गलने के लिए। तो ये आप देख सकते हो बिल्कुल गल चुकी है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें पाउडर फॉर्म में मसाले डालेंगे। एक प्याज कट करके डालेंगे। तो ये बड़ी साइज की प्याज थी और ये बिल्कुल ड्राई थी। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। 1 टेबलस्पून भुनी कुटी हुई धनिया डालेंगे, 1 टेबलस्पून काली मिर्च का पाउडर, 1 टेबलस्पून भुने कुटे हुए जीरे का पाउडर, 1 टेबलस्पून चाट मसाला, 1 टेबलस्पून चिली फ्लिक्स डालेंगे, 1 टेबलस्पून हमने गरम मसाला डाला है। चिली फ्लिक्स देखे थे आपने, स्किप हो गई, ये गिरी है पर वीडियो में दिख नहीं पाई। और हरा धनिया डाल देंगे बहुत सारा। अच्छे से मिक्स करेंगे और ये बहुत ही चटपटे स्पाइसी से मसाले तैयार हो चुके हैं फिलिंग के लिए। अब हम एक एक बाइट इस तरह से बना के और ऐसे बेलेंगे। तो समोसा हमें बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, पतला बेलना है। और ये बहुत ही कड़क है फ्रेंड, ये बहुत मेहनत से बेल रहे हैं हम। और आप 3 चीज़ का ध्यान रखेंगे तो आपका समोसा जो है पंजाबी समोसा, किसी भी चीज़ का, आलू का या फिर आप चिकन का बनाएं तो बहुत ही परफेक्ट बनेगा। बस आपका एक डो सही होना चाहिए। दूसरी चीज़ आपकी फिलिंग। तो देखिए हमने इसे बेल के कट कर लिया है। तो एक समोसे से हम 2 समोसा बना सकते हैं। तो ये देखिए ये बहुत ही सूखा सा ड्राई सा है। हम पानी लगाएंगे इस पे और पानी लगा के हमें एक के ऊपर एक फोल्ड करना है इस तरह से वी शेप में। और हम उंगली डाल के अंदर से इसे चिपका लेंगे। अगर हम चिपकाएंगे नहीं तो ऑयल में खुल जाएगा। तो इसकी तीसरी ट्रिक ये है फ्रेंड कि हमें जब हम ऑयल में डालें तो हमें बिल्कुल ठंडे ऑयल में डालना है, बिल्कुल लाइट गुनगुना। अब हम फिलिंग भरेंगे इसमें। तो हमने काफ़ी सारा बना के रखा है फ्रेंड, बहुत जल्दी में थे तो हमने फटाफट बना लिया। अब चीज़ क्यूब डालेंगे हम इसमें। तो आप कोई सा भी चीज़ क्यूब का इस्तेमाल कर सकते हैं, बस ऊपर पानी लगाना है हमें। और हम समोसे में पीछे एक प्लेट देंगे। ये समोसे की बहुत खास चीज़ें होती है प्लेट। तो इस तरह से हम दबा देंगे और बहुत ही आसानी से, बहुत ही इजी तरह से आप बहुत ही क्रिस्पी क्रंची करारे से समोसे घर पे बना सकते हैं फ्रेंड। तो इसी तरह से हम दूसरा भी बनाएंगे।
तो फ्रेंड हमने बताया कि 3 चीज का आप ध्यान रखेंगे। सबसे पहले हमें मोइन अच्छी बांधनी है, मैदा का जो डो है ये बहुत अच्छा लगाना है, और दूसरी चीज फिलिंग बहुत ही चटपटी मजेदार सी बनानी है, और तीसरी चीज कि हमें बहुत ज्यादा गर्म ऑयल में नहीं डालना है। हम जितने ठंडे ऑयल में डालेंगे हमारा समोसा उतना ही क्रिस्पी क्रंची करारा बनेगा। तो ऑयल इतना टेम्परेचर में हो कि हम उंगली डुबा के निकाल ले, बस इतना गुनगुने ऑयल में हमें समोसों को डालना है, तभी हमारे पंजाबी समोसे बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची बनेंगे। और आप मिठाई वाले के वहाँ भी देखोगे तो इसी तरह से उन लोग समोसे बनाते हैं, ठंडे ऑयल में ही डालते हैं फ्रेंड। तो बस पानी लगाना है फिलिंग भर के और इस तरह से फोल्ड कर देना है। तो ये देखिए बहुत ही आसानी है से हम बना सकते हैं। और हमने इसका चिकन रोल भी बनाया हुआ है फ्रेंड, तो ज़रूर देखिए चैनल पे, और बहुत सारी चीज़ें हमने अपलोड की है। और हम इसमें चीज़ क्यूब डालना भूल गए हैं, कोई बात नहीं, एक में चल जाता है। और वैसे ये बहुत ही टेस्टी लगने वाला है, चीज़ क्यूब नहीं भी डालेंगे तो ये देखिए हमने सारे बना लिए। हम बहुत जल्दी में तो फटाफट से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए ऑयल को हमने रखा है बहुत ही ठंडा है, आप देख सकते हो बिल्कुल हल्का सा हम उंगली डुबा के निकाल लेंगे, बस इतना गुनगुना है। तो सारे समोसों को हमें डाल के छोड़ देना है, हिलाना डुलाना बिल्कुल भी नहीं है हमें। और जब हम इसे छोड़ देंगे, जब ये पकने लगेगा उसके बाद ही हम इसके साइड चेंज करेंगे, पहले नहीं करेंगे, क्योंकि बहुत सॉफ्ट है ये, ऑयल में खुल ना जाए अगर हम इसे टच करेंगे तो हमें डाल के छोड़ देना है। जब ये अच्छे से सेट हो जाए, देख सकते हो आप लो फ्लेम पे सिक रहा था बहुत देर से, ये काफ़ी टाइम से अच्छे से सिक चुका है। तो देखिए एकदम लाइट लाइट गोल्डन हो गया पीछे। हम इसे पलट देंगे, तो एक एक समोसों को बहुत प्यार से पलट देना है हमें, और हम किसी भी चीज़ से इसे पलट सकते हैं। तो देखिए ये लो फ्लेम पे काफ़ी टाइम से हम इसे अलटते पलटते, बस इसे अलटते पलटते जाना है। इसमें बहुत ही लाइट सा गोल्डन सा कलर आने लगा है। तो इसी तरह से हम गोल्डन करेंगे इसे, तो जितना हम इसे गोल्डन करेंगे उतना ही ज़्यादा ये क्रिस्पी हो जाएगा। और फ्रेंड ये बहुत ही टेस्टी बनता है, आप लोग ट्राई ज़रूर करिए। अगर आपके घर पे कोई समोसे की पट्टी लाने वाला नहीं है और समोसे की पट्टी घर पे बनाना बहुत मुश्किल लग रहा है, तो आप इस तरह से समोसा या रोल बना सकते हैं फ्रेंड। तो देखिए हमने फ्राई कर लिया है, अब निकाल लेंगे। और एक बात का ध्यान रखिए कि मैदे को हमें बहुत कड़क डो लगाना है, सानना नहीं है, वरना क्या होगा बबल्स आ जाएंगे, रोटियों जैसे नरम हो जाएंगे। इस तरह से बहुत ही क्रिस्पी क्रंची रहेंगे आपके समोसे। तो फ्रेंड आप लोगों को हमारी रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइए, और इसी तरह से रुखसार किचन को सपोर्ट किया करें फ्रेंड। तो ये देखिए हमने कट करके भी बताया है, अंदर का हिस्सा बहुत ही लाजवाब से ये समोसा बनके तैयार होता है। तो ज़रूर ट्राई करिए इस रमज़ान, और ऐसे भी करें। तो दुआ में याद रखिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। इजाज़त चाहते हैं अगली वीडियो तक, और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूला करिए। दुआ में याद रखिए। अल्लाह।